हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं तपन। मेरा चैनल टेक्निकल सर्विस हीरो में सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, हमारे चैनल को किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब सिर्फ एक ही बार करना है दोस्तों। अगर सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत बहुत धन्यवाद। अगर दोस्तों वीडियोटी अच्छा लगे लाइक ज़रूर कीजिए और बहुत बहुत शेयर कीजिए। दोस्तों, ये गाड़ी मेरा पास आया था एयर लीकेज के लिए, तो हम पहले चेक किया। उसके बाद देखा ये लेफ़्ट साइड का ब्रेक एक्चुएटर से एयर लीकेज हवा लीकेज हो रहा था। दोस्तों, हम ब्रेक एक्चुएटर खोल रहा। देखिए, सबसे पहले जो ब्रेक एक्चुएटर का नीचे का जो बोल्ट है 24 नंबर 2 बोल्ट है, उसको खोलेगा। उसके बाद देखिए ब्रेक पाइप जो खोल दे, एक तो हैंड ब्रेक का पाइप और एक तो व्हील ब्रेक का पाइप, दोनों पाइप जो है एयर पाइप खोला है। उसके बाद चिरा पिन निकल के हम ब्रेक एक्चुएटर को खोल चुका है। दोस्तों, इसके बाद हम इसको ले जाके इसको किट चेंज करेगा। देखिए, अभी ब्रेक एक्चुएटर को अभी उसका जो कवर है उसको हम खोल रहा। देखिए 14 नंबर बोल्ट जो है, बोल्ट दे के टाइट किया था, उसको खोला है। खोलने के बाद देखा इसका जो अंदर में स्प्रिंग टूट के बॉकेट को लीकेज हो गया, तो इसीलिए हवा गिर रहा था। देखिए अभी स्प्रिंग टूटा हुआ है। इसमें 2 स्प्रिंग रहता अंदर में, तो देखिए अभी एक तो छोटा वाला जो स्प्रिंग है वो टूट गया। तो फिलहाल अभी हम नया स्प्रिंग लेके और बॉकेट लेके इसका हम चेंज करेगा। देखिए अभी नया स्प्रिंग जो है इसको दे के अभी इसका जो पिस्टन है उसका अंदर में ढुका के इसको अभी देखिए इसका कवर जो है उसको अभी फंसा दिया। उसके बाद जो लॉक नट है उसको भी फंसाएगा, उसके बाद आई बोल्ट को भी फंसा देगा। देखिए इसका ब्रेक एक्चुएटर का किट कैसे चेंज किया जाता है वो हम अभी दिखा रहे हैं आप लोग को। देखिए आई बोल्ट है, इसको हम टाइट कर दे रहा, कहीं ये ब्रेक रिचर का साथ में फिटिंग रहेगा। देखिए इसको अभी हम जाम नट को भी टाइट कर देगा। अभी इसमें 8 नंबर नट लगा रहता है। बस अभी तो फिटिंग हो गया हमारा। कई ब्रेक एक्चुएटर को 2 पार्ट है। देखिए अभी इसका जो किट है, देखिए इसको निकाला, अभी नया है। कहीं तो स्प्रिंग टूट के इसके अंदर से इस पर उस पर हो गया था, तो लीकेज हो गया था, इसीलिए यह लीकेज कर रहा था। देखिए अभी ड्राई पंप में इसको कैसे फिटिंग किया जाता है। अभी इसको देखिए आराम से बैठा था। इसके बाद जो क्लाम है उसको भी हम टाइट करेगा, अभी फंसाएगा। देखिए इसको थोड़ा चाप के ही बैठाना पड़ता है। देखिए अभी चाप के ही बैठा के इसका जो क्लाम है उसको भी हम अभी सेटिंग कर रहा, सेटिंग करके फंसाएगा। इसके बाद देखिए अभी जो लॉक बोल्ट है उसको भी हम टाइट कर रहा। कई के लिए मेरा इसका जो एक तरफ का एयर लीकेज कर रहा था, जो एयर ब्रेक सिस्टम में का हैंड ब्रेक का पोजीशन ठीक था, इसीलिए तो इसको खोल के जब देखा तो बाटी लीकेज हो गया था, तो इसलिए कंप्लीट कर। दोस्तों फिर से अगर हम गाड़ी में लेके आया, देखिए अभी फिटिंग करा, फिर फंसा रहा। देखिए ब्रेक एक्चुएटर को फंसा दिया। उसके बाद नीचे में जो आई बोल्ट था उसका साथ में और ब्रेक रेचर का फिर पिन रहेगा, पिन लगा देगा। देखिए चिरा पिन ढुका के उसको लॉक कर देगा। उसके बाद 24 नंबर जो 2 नाट है उसको भी हम टाइट कर रहे हैं। दोस्तों इसको टाइट हो जाने के बाद फिर हम एयर पाइप जो है, ब्रेक पाइप और हैंड ब्रेक का पाइप, दोनों पाइप को हम फंसा देगा, फंसा के टाइट करेगा। उसके बाद दोस्तों हम गाड़ी को स्टार्ट करके फिर से हवा बनाएगा। हवा बना के फिर चेक करेगा जी इसमें मेरा काम ठीक हुआ कि नहीं, सक्सेस है कि नहीं। अभी जब इसको देखिए अभी इसको हम टाइट ही कर रहा। टाइट हो जाने के बाद ये सब चेक करेगा। चेक हो जाएगा तो इसको ब्रेक मार के चेक करेगा, तो अगर हवा लीकेज नहीं होगा तो हम गाड़ी ड्राइवर साहब का हाथ में हैंड ओवर कर देगा। दोस्तों अगर वीडियोटी अच्छा लगे तो ज़रूर कमेंट कीजिए और बहुत बहुत शेयर कीजिए और
लाइक भी कीजिए। दोस्तों ये रहा मेरा आज का वीडियो। अगर वीडियोटी अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए दोस्तों। सबसे पहले और भी अच्छा अच्छा नया वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन में क्लिक कीजिए। ओके बाय।